हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज इस वीडियो में हम देखेंगे ड्यूल स्टार्टर वर्किंग प्रोसीजर और ये ड्यूल स्टार्टर कैसे काम करता है, इसका वायरिंग डायग्राम, कंट्रोल डायग्राम, ये सब हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। तो आप बने रहिए वीडियो के साथ। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल और लाइक द वीडियो। तो फ्रेंड्स, देखते हैं कि ये हमारा मोटर अभी कैसे काम कर रहा है ड्यूल स्टार्टर पे। इसका कंट्रोल वायरिंग डायग्राम के साथ कैसे कनेक्टेड है और ये कैसे काम करता है। और सबसे पहले आप देख लीजिए, जैसे कि ये हमारा दिया हुआ है 440 का सप्लाई दिया हुआ है और ये आगे ब्रेकर दिया हुआ है। ये हमारा एम्पेयर मीटर है जो कि मोटर का करंट हम देख सकते हैं इसमें कितना करंट ले रहा है। और उसके बाद ये देखिए, ये एक ओवरलोड रिले लगी हुई है जो अगर मोटर का सेफ्टी के लिए दिया गया है। और ये K14 कॉन्टैक्टर है जो कि मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये आप देखिए 3 फेस जो वायरिंग है वो मोटर में जा रहा है। और ऊपर देख सकते हैं यहाँ भी एक थर्मिस्टर दिया हुआ है। ये थर्मिस्टर भी मोटर के साथ कनेक्टेड है। ये हमारा मोटर का टेम्परेचर सेंस करने के लिए दिया होता है। अगर मोटर का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए तो ये ऑटोमेटिक मोटर को बंद कर देगा, ये उसकी सेफ्टी के लिए दिया हुआ है। और आप नीचे देख सकते हैं ये हमारा है पायलट एंड कूलिंग पंप जो कि हमारा ड्यूल स्टार्टर से स्टार्ट होता है। और ये उसका कंट्रोल वायरिंग है। और आपको बताते हैं कि कैसे ये कंट्रोल वायरिंग से काम करता है। सबसे पहले ये देखिए, ये 220 वोल्ट सप्लाई आ रहा है। ये देखिए, ये न्यूट्रल है जो न्यूट्रल कॉन्टैक्टर्स में, लैंप्स में, सब में कनेक्टेड है पहले से ही। और ये हमारा दूसरा लाइन है, ये हमारा दिया हुआ है ब्रेकर, सॉरी फ्यूज़ दिया हुआ है इसमें लाइन में। फ्यूज़ के थ्रू जा रहा है पावर। ये Q24 है, QF24। ये हमारा हो गया है ओवरलोड रिले का कॉन्टैक्ट। ये हमारा TH1 थर्मिस्टर का है। ये K47 ये हमारा एक और सेफ्टी है। ये हमारा कुछ मोटर का सेफ्टी दिया हुआ है एक और का, वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। ये स्टॉप स्विच है, ये रिमोट स्टॉप, ये स्टार्ट और ये रिमोट स्टार्ट आपको मालूम है कि अगर आपको कहीं दूसरी जगह से मोटर को स्टार्ट करना है तो उसके लिए हम रिमोट स्टार्ट स्टॉप यूज़ करते हैं। और ये हमारा है K14 कॉन्टैक्टर जो कि हमारा पायलट पंप है जो उसको स्टार्ट करता है। और बाकी आपसे देख सकते हैं ये है रन लैंप, स्टॉप लैंप, ट्रिप लैंप, ये थर्मिस्टर रिले है। और आगे देखते हैं ये कैसे काम करता है। मान लीजिए जब आपको मोटर स्टार्ट करना है तो आपने को ये सब आपके कॉन्टैक्ट्स मेक है तो आपका पावर डायरेक्ट यहाँ पे आ रहा है, बट इसके आगे नहीं जा रहा है तो आपने बटन प्रेस किया स्टार्ट का, तो इससे क्या होगा, K14 में 220 का कॉन्टैक्टर में पावर जाएगा और ये कॉन्टैक्टर एनर्जाइज हो जाएगा। एनर्जाइज होने से क्या होगा, ऊपर देखिए आप, एनर्जाइज होने से ये कॉन्टैक्टर मेक हो जाएगा के कॉन्टैक्टर के कॉन्टैक्ट्स मेक हो जाएंगे। इससे क्या होगा, हमारा 3 फेस का सप्लाई मोटर में जाना स्टार्ट हो जाएगा, जिससे हमारा 7.5 किलोवाट का मोटर चलना स्टार्ट हो जाएगा। और आगे देखिए, जब भी हमारा K14 कॉन्टैक्टर मेक हुआ था तो उससे क्या होगा, ये K41 का ये कॉन्टैक्ट एक ये भी मेक हो जाएगा। इससे क्या होगा, पावर यहाँ से ऐसे आएगा और मोटर को, कॉन्टैक्टर को कंटिन्यू पावर देता रहेगा, कंटिन्यू पावर देगा। और उससे एक पावर जाएगा रन लैंप में जो आपको इंडिकेशन देगा कि आपका मोटर अभी चल रहा है। ठीक है, ये हो गया आपका मोटर का स्टार्टिंग प्रोसीजर। और स्टॉप करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये जब आप पुश बटन प्रेस करोगे तो ये कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा। ओपन होने से क्या होगा, सप्लाई यहाँ तक जाएगा, आगे सप्लाई कॉन्टैक्टर को नहीं जाएगी और कॉन्टैक्टर डी एनर्जाइज हो जाएगा, जिससे मोटर हमारी बंद हो जाएगी। और इसको आप रिमोट स्टॉप से भी बंद कर सकते हैं, रिमोट स्टार्ट से स्टार्ट भी कर सकते हैं। और एक और चीज़ देखिए, जब आपका K14 कॉन्टैक्टर मेक होता है तो यहाँ पे देखिए इसका एक और कॉन्टैक्ट दिया है K142, ये हमारा ओपन हो जाएगा। ओपन होने से क्या होगा, यहाँ से पावर जाना बंद हो जाएगी, स्टॉप लैंप को पावर नहीं जाएगी। बट जब आपने पंप को स्टॉप किया तो आपका ये कॉन्टैक्टर दोबारा डी एनर्जाइज हो जाएगा, तो इससे कॉन्टैक्ट दोबारा मेक हो जाएगा, तो आपका
स्टॉप का इंडिकेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। और हम दूसरी बात कर लेते हैं इसका थर्मिस्टर का, सेफ्टीज़ का। थर्मिस्टर देखिए, थर्मिस्टर रिले है जो कि मोटर का टेम्परेचर सेंस करने के लिए यूज़ की जाती है। इसको देखिए आप, इसको कंटिन्यू पावर मिल रही है, ये कंटिन्यू एनर्जाइज है ये रिले। जब भी मोटर का टेम्परेचर हाई हो जाएगा तो क्या होगा, इसका TH1 है, इसका कॉन्टैक्ट देखिए यहाँ पे है, ये ओपन हो जाएगा। तो इससे क्या है, ये हमारा ओपन हो गया तो आगे सप्लाई जाना बंद हो गया, तो K14 कॉन्टैक्टर डी एनर्जाइज हो जाएगा और हमारी मोटर बंद हो जाएगी। ये एक सेफ्टी दी हुई है। दूसरी सेफ्टी दी हुई है हमारी ओवरलोड की। ये देखिए ओवरलोड के लिए, अगर मोटर ओवरलोड होता है तो इससे क्या होगा, इसका ये कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा और मोटर हमारी बंद हो जाएगी। ये कॉन्टैक्ट ओपन होगा तो ये कॉन्टैक्ट क्लोज़ हो जाएगा। ये कॉन्टैक्ट क्लोज़ हुआ तो यहाँ से पावर TL ट्रिप लैंप में जाएगी, जिससे ये इंडिकेशन देगा आपको कि मोटर आपकी ट्रिप हो गई है। तो गाइस, ये था हमारा DOL स्टार्टिंग का वर्किंग प्रोसीजर, और ये हमारा कैसे स्टार्ट होती है मोटर, कैसे स्टॉप होती है, सेफ्टी कैसे काम करती हैं। तो उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक द वीडियो। और अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ बताइए ज़रूर, कमेंट में ज़रूर अपना क्वेश्चन लिखिए, और हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे डेल्टा स्टार्टर की, और दूसरा हमारा VFD स्टार्टर, सॉफ्ट स्टार्टर, सबका कंट्रोल वायरिंग जो भी है हम आपको बताएंगे कि कैसे काम करता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा DOL स्टार्टर का पैनल है, आप देख सकते हैं जो एक्चुअल में कैसा दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। मिलते हैं नेक्स्ट